तो कह रहीम कैसे निभे केर बेर को संग, बेडौलत रस आपने उनके फाटत अंग। केला के पेड़ और बेर का पेड़ साथ साथ लगाते हैं, तो बेर का पेड़ जब लहराता है ना अपने मनमस्त होके, तो केले के पेड़ के पत्ते भर जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही होता है पति पत्नी के बीच। अब पूछो कैसे, वो ऐसे कि पति हमारा अगर खामा खा बैठा मुस्का दे तो पत्नी के सारे पत्ते फट जाते हैं। अब वो अगर अगला दो मिनट भी ऐसे बैठा हुआ वो अपने में मुस्का रहा है तो वो ये सोचती कोई ना कोई कांड हुआ होगा, जरूर ये किसी से मिलके आया या कुछ ना कुछ इसके दिमाग में चल रहा है, मतलब चैन से नहीं रहने देगी। तो ऐसे ही एक हमारे शर्मा जी, वो हमारे फ्लैट के जस्ट सामने रहते हैं, तो हुआ क्या कि एक दिन उन दोनों में लड़ाई हो गई, हमेशा ही होती रहती थी। अब दुर्भाग्य से मेरा जो फ्लैट है उनके फ्लैट के सामने है तो सारी आवाज़ें मुझ तक आती। तो अब एक दिन उन दोनों में लड़ाई हुई, तो ऐसी लड़ाई हुई कि आवाज़ें बाहर तक जा रही। तो साहब उसे देखकर जो है मुझे उनका वो था वाहिद अली वाहिद की एक ज़बरदस्त कविता है, वो है शायरी है, द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, द्वंद्व द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक भाला जाए, फेंक जहाँ तक भाला जाए। न जाने कैसे शर्मा जी तक ये बात पहुँच गई। तो शर्मा जी ने अपने शब्दों का एक मासूम सा भाला उठाया और भाभी की तरफ फेंक के मारा। वैसे तो शर्मा जी बड़े सीधे थे लेकिन उस दिन कांड कर दिया। तो साहब शर्मा जी कहते हैं भाभी से, मैं गरिमा लांग नहीं सकता अगर सात जन्म के फेरों की। सुनिए और गौर करिए, बड़ी गंभीर बात है कि मैं गरिमा लांग नहीं सकता गर सात जन्म के फेरों की, फिर तुम क्यों पहनी कैंची से मंत्रों के धागे काट रही। मैं गरिमा लांग नहीं सकता अगर सात जन्म के फेरों की, फिर तुम क्यों पहनी कैंची से मंत्रों के धागे काट रही। इन सात जन्म की कसमों में एक इज्जत वाली बात भी थी जो बचा के तुमको रखनी थी, तुम चौराहों पर बांट रही। तो मेरे अरमानों का गला दबा तुम आंख बाहर कर देती हो। मेरे आदमी की परिस्थिति सुनिए कि मेरे अरमानों का गला दबा तुम आंख बाहर कर देती हो, जिसे देख सी हर घर उठता है शमशान की फीलिंग देती हो। जो भन्ना के और खिसिया के मुंह बना परस तुम लाती हो, वो मृत्यु बहुत सा लगता है जो पटक के थाली देती हो, जो पटक के थाली देती हो। के किसी भले मांस ने कहा था तब, तुम जरा सी किसकी हो प्रियतम। तुम वो कहते हैं ना शादी से पहले, भाई लड़की बड़ी अच्छी है लेकिन देख लियो थोड़ा गुस्सा आता है, तब उसे ध्यान नहीं रहता वो क्या कर रही है। किसी भले मांस ने कहा था तब, तुम जरा सी किसकी हो प्रियतम, ये साफ झूठ था मृगनैनी, बुद्धि तो तुम में झांट नहीं। मैं गरिमा लांग नहीं सकता अगर सात जन्म के फेरों की, गरिमा लांग नहीं सकता अगर सात जन्म के फेरों की। तालियां। मैं गरिमा लांग नहीं सकता अगर सात जन्म के फेरों की, फिर तुम क्यों पहनी कैंची से मंत्रों के धागे काट रही। और सुनिए कि तुम साथ तो मेरे चलती हो, मैं भीड़ में तन्हा रहता हूँ। गंभीर बात अंदर से निकली कि तुम साथ तो मेरे चलती हो, मैं भीड़ में तन्हा रहता हूँ, तुम जुबां समझती हो शायद, मैं आंखों से ही कहता हूँ। तुम साथ तो मेरे चलती हो, मैं भीड़ में तन्हा रहता हूँ, तुम जुबां समझती हो शायद, मैं आंखों से ही कहता हूँ। पर तेरी नजरें क्या कहने, तू सदा ही टेढ़ी रखती है। पर तेरी नजरें क्या कहने, तू सदा ही टेढ़ी रखती है। तू घूर के ऐसे तकती है, मैं बगल झांकता रहता हूँ। मेरी जान तू मौका आने दे, हर कुत्ते का दिन आता है। मेरी जान तू मौका आने दे, हर कुत्ते का दिन आता है। किसी और से सेटिंग हो गई तो फिर चढ़ूंगा तेरी खाट नहीं, मैं गरिमा लांग नहीं सकता घर सात जन्म के फेरों की, फिर तुम क्यों पहनी कैंची से मंत्रों के धागे काट रही। जैसी संप्रभुता रख करके तुम मुझ पर हुक्म चलाती हो, जैसी संप्रभुता रख करके तुम मुझ पर हुक्म चलाती हो, अपने हृदय की कुंठा में तुम सार भस्म कर जाती हो। अपने हृदय की कुंठा में तुम सार भस्म कर जाती हो, ये बात बात पे तुम जो ना यूं कहकर मेरी लेती हो।
ये बात बात पे तुम जो ना यूं कहकर मेरी लेती हो, मैं तो जैसे का तैसा हूं, तुम अपना खून जलाती हो, तुम अपना खून जलाती हो। और बड़ी गहरी बात के ये प्रेम की चिड़िया है दिलबर, ना तेज नदी में पकड़ो तुम, देयर इज अ फाइन लाइन इन लव। तो ये प्रेम की चिड़िया है दिलबर, ना तेज नदी में पकड़ो तुम, ये उड़ जाए या मर जाए दोनों अच्छी बात नहीं, मैं करीमा लांग नहीं सकता अगर सात जन्म को फेरों की। पर लेकिन छोड़ो क्या बोलूं, मैं टाल हंसी में देता हूं, तुम जब भी फ्लो में बकती हो मैं सोच और कुछ लेता हूं। पर लेकिन छोड़ो क्या बोलूं, मैं टाल हंसी में देता हूं, तुम जब भी फ्लो में बकती हो मैं सोच और कुछ लेता हूं। जो धीमा धीमा जहर सखी तुम रोज रात को देती हो, जो धीमा धीमा जहर सखी तुम रोज रात को देती है वो, मैं मार के अपनी इच्छा को और पीठ दिखा के सोता हूँ। गंभीर कि मैं मार के अपनी इच्छा को और पीठ दिखा के सोता हूँ। तुझे क्या बतलाऊँ अरे प्रिय, दिल टूट के चूरा होता है। तुझे क्या बतलाऊँ अरे प्रिय, दिल टूट के चूरा होता है, जब अपने हाथों से ही मैं अपनी चड्डी धोता हूं। कि ये बात तो ऊपर उथली है पर गहरी अंदर विकट बड़ी, जिस डाल पे तुम उठकर बैठी उस शाखा को ही काट रही, मैं गरिमा लांग नहीं सकता गर सात जन्म के फेरों की। फिर तुम क्यों पहनी कैंची से मंत्रों के धागे काट रही, फिर तुम क्यों पहनी कैंची से मंत्रों के धागे काट रही। कि मेरे होने से मेरे होने का अंदाज लगाया ना कर तू, मेरे होने से मेरे होने का अंदाज लगाया ना कर तू, हो सकता है मैं होकर भी किसी और का होके बैठा हूँ, किसी और का होके बैठा।